Write down the next topic, structure of DNA. Detail in this chapter only. To write down structure of DNA, what was given by structure of DNA was given by Watson and Crick in the year 1953. Structure of DNA was given by Watson and Crick in the year 1953. It resembles a spiral staircase structure It consists of three components. And you all know three components. Pehla component hai nitrogenous base. बेस होगा, शुगर होगी. शुगर में आप लिखोगे डीऑक्सीराइबोस शुगर. डीएनए है तो डीऑक्सीराइबोस. थर्डली इट हैज अ फॉस्फेट ग्रुप. दीज आर दी थ्री कंपोनेंट्स ऑफ डीएनए. नेक्स्ट लिखो डीएनए कंसिस्ट ऑफ. डीएनए कंसिस्ट ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स. वी आर डूइंग स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए. दिस स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए वाज गिवन बाय वॉटसन एंड क्रिक इन द ईयर 1953. उन्होंने बताया था इट इज अ स्पाइरल स्टेयरकेस लाइक स्ट्रक्चर. इट हैज अ स्पाइरल स्टेयरकेस लाइक स्ट्रक्चर एंड इट हैज थ्री कंपोनेंट्स, बेस, शुगर एंड फॉस्फेट. इट कंसिस्ट ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स. ये न्यूक्लिक एसिड है और न्यूक्लिक एसिड बना होता है न्यूक्लियोटाइड्स का. इट कंसिस्ट ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स इन विच ए पेयर्स विद पी एंड सी पेयर्स विद जी. इट कंसिस्ट ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स. सबको याद है ये. ए ऑलवेज पेयर्स विद पी एंड सी ऑलवेज पेयर्स विद जी. It consists of nucleotides where A pairs with T and C pairs with G by hydrogen bond. You can see A and T, they have two hydrogen bond, and C and G have three hydrogen bond.
these nucleotides are linked together by these nucleotides are joined together by phosphate group of one nucleotide, phosphate group of one nucleotide and sugar of the next nucleotide. And sugar of the next nucleotide to form a long chain. To form a long chain. Now look on the screen, then you'll get an idea. इसमें एक nucleotide है, इसके साथ attached है nucleotide मतलब base. This is your base. This is your sugar. And this is your phosphate. ये तीन चीजों से मिलके एक nucleotide बना है. इसके साथ इसी sugar के साथ एक तरफ से फॉस्फेट ज्वाइंट है और दूसरी तरफ से दूसरी शुगर ज्वाइंट होती है लाइक दिस. और इस शुगर के साथ फिर से एक बेस ज्वाइंट होगा. दिस इज हाउ दे आर ज्वाइंट एंड दे आर कॉन्टिन्यूड एंड आर फॉर्मिंग अ लॉन्ग पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन. इसी फॉस्फेट के साथ फिर से एक शुगर मॉलिक्यूल ज्वाइंट होगा. And this sugar molecule is joined to the base on one side and phosphate on the another side. Now it is very clear from this diagram that it consists of base sugar phosphate, base sugar phosphate, base sugar phosphate. This is how they are forming a long chain. ये एक chain बनेगी, इसी के opposite दूसरी chain आती है. And I'm going to make another chain जिसमें base फिर से sugar and this is phosphate. Now again this sugar is attached to a phosphate. This phosphate is attached to the sugar. And this sugar is attached to the base. The base sugar phosphate, base sugar phosphate. Again this sugar is attached to the phosphate, then again it is attached to the sugar, again it is attached to the base. Aur ye jo BB likhe hue hain, these are all bases. Suppose this is A, A ke opposite T hoga, this is a base, in dono mein double bond hoga. Suppose this is a C, C ke saath G hoga, this is a triple bond in between. Again this is C, C joins with G with a triple bond. I hope ab sabko samajh aa gaya hoga. Aur ye jo saath mein line likhi hui hai, iska matlab bhi ab aap logon ko clear ho chuka hai ki phosphate of one group, to ye jo phosphate hai, this phosphate of one group of one nucleotide and sugar of the next nucleotide to form a long chain. To ek phosphate ek taraf se is sugar ke sath attached hai, dusre sugar ke sath fir se attached hai, and this is how phosphate is joining different nucleotides. To phosphate jo hai iski backbone ka kaam karte hain. फॉस्फेट जो है इट हेल्प्स इन फॉर्मिंग द बैकबोन ऑफ द चेन. अगर हम फॉस्फेट को हटा देंगे तो ये बिल्कुल फ्री हो जाएंगे. अगर हम इन फॉस्फेट्स को रिमूव कर दें, जस्ट लुक एट दिस, कि अगर ये फॉस्फेट रिमूव हो जाए तो इनका बॉन्ड जो है वो खत्म हो जाएगा. दिस इज हाउ फॉस्फेट्स दे आर वेरी इम्पोर्टेंट.
I hope it is clear with everyone now. Just raise your hand if it is clear. This is a structure of a DNA. DNA में दो chains चलती हैं शाबाश. तो ये मुझे ये समझने वाला टॉपिक है. अगर आपने समझ लिया तो लर्निंग और रीडिंग बहुत जल्दी हो जाएगी. लेकिन अगर नहीं क्लियर हुआ जस्ट आस्क मी राइट अवे. ये सुत्कर्ष हमें ए और टी वाला समझ नहीं आया. मैंने आपको अभी बताया था कि ए ऑलवेज पेयर्स विद टी. एक बेस है तो जिसमें ए हमेशा पेयर करेगा टी के साथ और सी हमेशा पेयर करेगा जी के साथ. ये दोनों बेसिस हैं, नाइट्रोजनस बेसिस हैं. प्यूरीन पेयर्स विद पिरिमिडीन. तो ये आपको क्लास क्लास में भी बताया था कि प्यूरीन ऑलवेज पेयर्स विद पिरिमिडीन. प्यूरीन में थे ए एंड जी. पिरिमिडीन में आते हैं सी टी यू. तो एक प्यूरीन एक पिरिमिडीन के साथ. टी हमेशा ए के साथ डबल बॉन्ड. सी हमेशा जी के साथ ट्रिपल बॉन्ड. दिस इज हाउ दे आर फॉर्मिंग अ चेन. और अगर आप ये स्ट्रक्चर में ध्यान दो तो स्ट्रक्चर में जो फॉस्फेट है वो दो न्यूक्लियोटाइड्स को ज्वाइन कर रहे हैं. दे आर फॉर्मिंग अ बैकबोन. बैकबोन मतलब ये रीढ़ की हड्डी की तरह काम कर रहे हैं. दे आर फॉर्मिंग, दे आर ज्वाइनिंग दीज डिफरेंट न्यूक्लियोटाइड्स टुगेदर. और अगर हम बात करें तो ये फॉस्फेट दो बार ज्वाइन हो रहा है. एक बार यहाँ एस्टर, वही वाटर निकलेगा वो रह जाएगा. यहाँ पे फिर से वाटर निकलेगा वो रह जाएगा. दो बार एस्टर बॉन्ड फॉर्म कर रहे हैं इसलिए हम बोलते हैं इसको नाम फॉस्फो डाइस्टर बॉन्ड. क्वेश्चन आता है व्हाट डू यू मीन बाय फॉस्फो डाइस्टर बॉन्ड. तो फॉस्फो डाइस्टर बॉन्ड इज अ बॉन्ड फॉर्म बाय फॉस्फेट ग्रुप इन ज्वाइनिंग टू डिफरेंट न्यूक्लियोटाइड्स. तो आई होप ये बातें सभी को क्लियर हो चुकी हैं बिल्कुल सिंपल टर्म्स में. और ये वॉटसन एंड क्रिक की अगर हम बात करें तो डीएनए का स्ट्रक्चर किसी को भी नहीं समझ आ रहा था. तो व्हेन दे वर फ्रेंड्स, दे वर वेरी गुड फ्रेंड्स, दे वर सिटिंग इन अ पब एंड दे वर एंजॉयिंग देयर ड्रिंक्स. तो सडनली दे सॉ द स्टेयरकेस इन दैट रीजन विच वॉज हेलिकल इन शेप. एक स्पायरल शेप्ड वहाँ पे स्टेयरकेस आप इमेजिन कर सकते हो. आई एम नॉट गोइंग टू ड्रॉ that 3D structure, but जो spirally जो staircase आती हैं आप imagine कर सकते हो. तो उन्होंने बिल्कुल इसके structure, तब उन्होंने बोला कि yes, they have got the structure of DNA. क्योंकि DNA में ये दो chains होती हैं. These are two chains of polynucleotide. आपने ये diagram बना ली है. These are the two chains of polynucleotide. तो इसके structure को उन्होंने बोला double helical. ये एक helix है, दो चल रहे हैं इसलिए इनको बोल दिया डबल हेलिकल. और बीच में ऐसे लगता है स्टेप्स हैं, जैसे सीढ़ियां होती हैं स्टेप्स होते हैं. तो इसका नाम दे दिया डबल हेलिकल स्टेयरकेस लाइक स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए. दिस वाज गिवन बाय वॉटसन एंड क्रिक इन द ईयर 1953. इसके कुछ फीचर्स हैं बहुत ध्यान से आपने सुनने हैं. एक तो मैंने आपको बताया इट इज अ डबल हेलिकल स्टेयरकेस लाइक स्ट्रक्चर एंड इट्स डायमीटर. They found the diameter and it is 20 angstrom. This diameter is 20 angstrom. Angstrom is a SI unit. आपने पढ़ा होगा physics में. 1 angstrom is equals to 10 raised to power minus 10 meters. तो ये 20 angstrom इसकी SI unit है. और 20 angstrom इसका diameter है. और अगर हम बात करें एक helix की तो एक यहाँ से spiral हुआ. This is half. This is half. अगर आपको याद हो half circle ये है, ये half बना है. और इसी को अगर हम half कर देंगे then it is a complete circle. इसीलिए जो ये helix है इसको complete करते हैं. One turn को बोलते हैं. इस पूरे turn को यहाँ से start किया है. Sorry. इसको start किया हमने from this region to this region is a complete one turn. और एक turn की length है 34 angstrom. एक लेंथ में ये 10 न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं. 5 इसमें हैं, 5 इसमें हैं. तो 34 डिवाइड बाय 10 दैट इज 3.4. ये बहुत स्मॉलर यूनिट है इसलिए इसको नैनोमीटर बोलते हैं. 10^-10 दिस इज द डिस्टेंस बिटवीन टू बेस पेयर्स या टू न्यूक्लियोटाइड्स. आई होप इट इज क्लियर. द लेंथ ऑफ टर्न इज 34 एंगस्ट्रॉम कंप्लीट टर्न. और एक टर्न में 10 न्यूक्लियोटाइड्स हैं. 34 डिवाइड बाय 10 किया विच कम्स आउट टू बी 3.4 नैनोमीटर.
दिस इज द डिफरेंस डिस्टेंस बिटवीन टू न्यूक्लियोटाइड्स, और एक टर्न में कितने न्यूक्लियोटाइड्स हैं बता दिया आपको, 10। और ये जो हेलिक्स है इट इज कॉल्ड एज डबल हेलिकल स्टेयरकेस लाइक स्ट्रक्चर, दिस इज अ स्ट्रक्चर ऑफ योर डीएनए। राइट डाउन द हेडिंग फीचर्स ऑफ डीएनए। फीचर्स ऑफ डीएनए में आप लिखोगे डायमीटर 20 एंगस्ट्रॉम, what is the diameter, diameter is 20 angstrom. mam jo phosphate double bond banate hai uska kya naam bola tha aapne, phosphodiester, phosphodiester diester, ester bond ek hota hai which is formed by loss of water molecule, so they are forming do bar ester, that is why it is diester. ओके तो आपने लिखा 20 एंगस्ट्रॉन्ग इज इट्स डायमीटर, लेंथ ऑफ वन टर्न 34 एंगस्ट्रॉन्ग, लेंथ ऑफ वन टर्न 34 एंगस्ट्रॉन्ग, डिस्टेंस बिटवीन टू न्यूक्लियोटाइड्स इट्स 3.4 एंगस्ट्रॉन्ग या 3.4 नैनोमीटर्स, distance between two nucleotides, two consecutive nucleotides is 3.4 angstrom, yeah, 3.4 nanometers. It is given different values in different books. तो ये तो आपके पास DNA. अब हम बात करते हैं RNA की, तो RNA भी DNA के जैसा ही है बिल्कुल, but in RNA a central helical, yes it's a single thread like structure, it is not double. A pairs with U, C pairs with G, instead of T they have this U is uracil. This is the major difference and it is a single stranded thing. To agar aap likhna chahte ho RNA mein likho thymine is replaced by uracil, thymine, thymine is replaced by uracil. Can you please repeat these spellings? RNA, in RNA, thymine, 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 thymine is replaced by uracil, uracil. It is a single stranded and there are three types of RNA. It is mRNA, this is your messenger RNA, isko hum detail mein plus 2 mein padhenge in genetics. Then is your tRNA, tRNA is your transfer RNA. Next is your rRNA. This R is your ribosomal. So there are three types of RNA, mRNA, tRNA and rRNA. Now write down few points of differences between DNA and RNA. हम RNA में सिर्फ इतना ही लिखना है। RNA में इतना ही, क्योंकि differences में आ जाएंगे points. Write down difference between DNA and RNA. DNA में लिखो sugar is deoxyribose. और आरएनए में लिखो शुगर इज राइबोस, शुगर इज डीऑक्सीराइबोस, आरएनए में लिखो शुगर इज राइबोस.
डीएनए में डीऑक्सीराइबोस, आरएनए में राइबोस, डीएनए में लिखो इट इज ऑफ वन टाइप, आरएनए में लिखो थ्री टाइप्स, नेक्स्ट लिखो नाइट्रोजनस बेसिस आर ए जी सी एन टी, ये बच्चे डीएनए का। हम एक बार सेकंड पॉइंट रिपीट कर दो। सेकंड में था इट इज ऑफ सिंगल टाइप, इट इज ऑफ वन टाइप डीएनए, आरएनए में इट इज ऑफ थ्री टाइप्स, और डीएनए में लिखो nitrogenous bases are A, G, C, N, T. और RNA में लिखो nitrogenous bases are A, G, C, and U. उसमें A, G, C, N, T है, इसमें A, G, C, and U है. मैम दोबारा बता दो दोनों में bases के. ओके बच्चे एक में है डीएनए में नाइट्रोजनस बेसिस है ए जी सी एंड टी, मैम कैन यू रिपीट द सेकंड पॉइंट? यस बच्चे सेकंड पॉइंट इज इट इज ऑफ वन टाइप डीएनए, आरएनए इज ऑफ थ्री टाइप्स, और नाइट्रोजनस बेसिस डीएनए में लिखा ए जी सी एन टी, आरएनए में है ए जी सी एन यू। नेक्स्ट पॉइंट लिखो डीएनए इज फाउंड इन द न्यूक्लियस, इट इज फाउंड इन द न्यूक्लियस, आरएनए इज फाउंड इन द साइटोप्लाज्म, डीएनए इज फाउंड इन द न्यूक्लियस और आरएनए इज फाउंड इन द साइटोप्लाज्म। Mam, DNA is also found in mitochondria. DNA, yes, yes. Yes, DNA is also found in mitochondria also. Next, likho. It is double helically coiled. It is double stranded helically coiled. It is double stranded helically coiled. Or RNA me likho, it is a single stranded. It is a single stranded. डीएनए में लिख रहे हो इट इज अ डबल स्टैंडर्ड हेलिकली कॉइल्ड, आरएनए में इट इज अ सिंगल स्टैंडर्ड नॉट हेलिकली कॉइल्ड। Okay, am I audible to everyone? Yes, yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Okay, okay. Next point, likho. Aapne likha DNA mein it is a double stranded, helically coiled. RNA mein likho it is a single stranded.
नेक्स्ट पॉइंट लिखो द अमाउंट ऑफ प्यूरीन एंड पिरिमिडीन The amount of purine and pyrimidine is equal in proportion. Ma'am, please repeat. The amount of purine and pyrimidine purine and pyrimidine is equal in proportion. और आरएनए में लिखो इट इज नॉट सेम इन आरएनए क्योंकि ये तो सिंगल स्टैंडर्ड है इसमें पेयरिंग की जरूरत ही नहीं है प्लीज रिपीट कर दो अच्छा मैंने आपको बताया the amount of purine and pyrimidine is equal डीएनए में आरएनए में इट इज नॉट सेम इन आरएनए Now write down the heading lipids. We'll be completing this topic lipids. Lipids topic. Please write down the heading lipids. Lipids ke baare mein likho. These are the long chains of fatty acid. These are the long chains of fatty acid. Long chain of fatty acids. Esters of alcohol. जिन स्टूडेंट्स ने 145 पेज किए हैं उनको याद होगा हमने लिपिड्स पढ़ा था लिपिड्स में होते हैं फैटी एसिड और अल्कोहल जिसका नाम है ग्लिसरॉल पहले आप लिखोगे दे आर इनसॉल्युबल इन वाटर अगर आप तेल को या किसी क्रीम को पानी में मिक्स करने की कोशिश करते हो तो वो मिक्स नहीं होता बिकॉज लिपिड्स आर इनसॉल्युबल इन वाटर बट आर सॉल्युबल इन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स They are insoluble in water, but are they are insoluble in water, but are soluble in organic solvents. For example, benzene, chloroform. बेंजीन क्लोरोफॉर्म और आपने ये नोट डाउन करना है लॉन्ग चेन ऑफ फैटी एसिड्स प्लस ग्लिसरॉल इसी को अगर हम फॉर्मूले की फॉर्म में लिखें तो अल्कोहल प्लस फैटी एसिड जो हम आर लिख रहे हैं दैट इज योर अल्काइल ग्रुप और ये एसिड है सी ओ एच ये आपका एसिड है सबको पता है एसिड एक ग्रुप होता है सी ओ एच ओ एच क्या होता है अल्कोहल तो इनमें से ओ एच इधर से जाएगा एच इधर से जो बचा हुआ रहता है उसको लिखेंगे तो ये फॉर्म करेगा आर ओ सी डबल बॉन्ड ओ आर क्योंकि ये ओ एच यहां से रिमूव होगा एच यहां से रिमूव होगा
तो बचा हुआ आप देख सकते हो क्या रह गया था, आर ओ सी ओ आर डैश। कितने स्टूडेंट्स को ये क्लियर हो गया, ये आपने पहले भी किया हुआ है, क्या ये क्लियर है पार्ट? ओके शाबाश। ओके तो ओ एच फ्रॉम वन साइड, एच फ्रॉम अनदर, तो वाटर इज रिलीज्ड एंड दिस बॉन्ड इज फॉर्म, जिसमें आर रह गया था ओ सी ओ आर डैश, दिस इज योर फैट। ओके रितिका एंड अनुभव क्लियर? यस मैम। ओके अनुभव, ओके ओके। नाउ राइट डाउन अनदर हेडिंग, टाइप्स ऑफ लिपिड्स। तो ये हम पढ़ रहे हैं लिपिड्स, फॉर एग्जाम्पल लिखो घी, बटर, कुकिंग ऑयल, वैक्सेस। घी, बटर, कुकिंग ऑयल, वैक्सेस। तो इसमें आप लिख रहे हो टाइप्स ऑफ लिपिड्स, टाइप्स ऑफ लिपिड्स में सबसे पहले आप लिखोगे सिंपल लिपिड्स, सिंपल लिपिड्स। सिंपल लिपिड्स जो अभी आपने बनाए, सिंपल लिपिड्स, दीज आर द एस्टर्स ऑफ, एस्टर मैंने अभी बताया, लॉस ऑफ वाटर के बाद जो बनता है सी ओ ओ आर ग्रुप, जो भी हमने डायग्राम में बनाया था सी ओ ओ आर, दैट इज योर एस्टर। दीज आर द एस्टर्स ऑफ फैटी एसिड विद ग्लिसरॉल, these are the esters of fatty acid with glycerol, they may be waxes or fats, isme waxes or fats dono aati hain, waxes aap samajh rahe hoge paraffin wax jo honey bees apne chhatte mein banati hain, that is paraffin, that is an example of paraffin wax. Now write down next heading, conjugated acids, conjugated lipids. Yes, ma'am. जो हमने ऊपर structure बनाया वो simple lipids का था ना? Yes, yes. वो simple lipids का था. अब आप लिख रहे हो conjugated, C O N J U G A T E D. Conjugated lipids. अब conjugation का मतलब होता है कि उसके साथ कुछ और अटैचमेंट हो, मतलब जो हमने बनाया था स्ट्रक्चर फैटी एसिड और ग्लिसरॉल, उसके साथ कुछ और अटैच हो जाए। तो इसमें लिखो दीज आर सिंपल लिपिड्स अलोंग विद बायोलॉजिकली एक्टिव कंपाउंड। These are simple lipids along with biologically active compounds. अब simple lipids सबको पता है क्या थे? Simple lipids थे fatty acids plus glycerol. अब इनके साथ क्या attached हो गया? Suppose it has phosphoric acid attached to it.
कई बच्चों को समझ भी आ जाएगा, फॉस्फोरिक एसिड जब लग गया इसके साथ लिपिड के साथ तो इसका एग्जाम्पल बन गया फॉस्फोलिपिड। आज आपका टेस्ट है, फॉस्फोलिपिड से क्या बना है हमारा, हमारे सेल का पार्ट। फॉस्फोलिपिड ने हमारे प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज फॉर्म्ड ऑफ दिस फॉस्फोलिपिड, वेरी गुड। तो लिपिड के साथ फॉस्फेट अटैच हो गया, दिस इज योर कॉन्जुगेटेड लिपिड्स। सबको समझ आ रहा होगा कि फॉस्फोरिक एसिड सिर्फ एक पार्ट ज्वाइन कर दिया, दैट इज फॉस्फोरिक एसिड। और थर्ड टाइप में आते हैं डिराइव्ड लिपिड्स, डिराइव्ड लिपिड्स। तो डिराइव्ड लिपिड्स में लिखो, दीज लिपिड्स आर डिराइव्ड फ्रॉम सिंपल लिपिड्स ऑन हाइड्रोलिसिस। दीज लिपिड्स आर डिराइव्ड फ्रॉम सिंपल लिपिड्स ऑन हाइड्रोलिसिस, मतलब लिपिड्स में अगर पानी डाल दोगे तो उससे फॉर्म होंगे। इसमें एग्जांपल आते हैं स्टीरॉल्स, आपने स्टीरॉइड्स सुने होंगे, स्टीरॉल्स। Excuse me, ma'am. Yes. Ma'am, the test that is today, those are not done. The separate, they will submit it as assignment. Yes, yes. So for all the new students, it's a kind of an assignment. For the old students, it's a test. So you all have to submit in the end, okay? Okay. I'll share it in the group. Ma'am, Google Form test. नहीं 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 जस्ट आई विल शेयर इट इन द ग्रुप। मैं अभी आप यहीं पे रहोगे स्क्रीन पे, तो आई विल शेयर इट ऑन द स्क्रीन आल्सो एंड आई विल पास इट इन द ग्रुप आल्सो। तो फिर आई विल टेल यू बेटे इन द एंड। सो जस्ट राइट डाउन नेक्स्ट पार्ट। अभी हम टाइप्स लिख रहे हैं, तो नेक्स्ट टाइप्स लिखो, सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स, सैचुरेटेड एंड unsaturated fatty acids. सैचुरेटेड में लिखो, सैचुरेटेड वो होते हैं विच डू विच हैव सिंगल बॉन्ड, एस से सैचुरेटेड एच से सिंगल बॉन्ड। तो लिखो दे डू नॉट पोजेस एनी डबल बॉन्ड इन देयर कार्बन चेन।
मामी और माइक इज ऑफ। अच्छा आपने लिखा सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड। हैव यू रिटन दिस पार्ट सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड? नो मैम। ओके ओके अच्छा लिखो फिर फैटी एसिड्स टाइप्स में ही लिख रहे हो सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स। हमें डिफरेंशिएशन में लिखना। यस यस डिफरेंशिएशन। तो सैचुरेटेड में इसको याद करने का तरीका भी यही है एस से सैचुरेटेड एस से सिंगल बॉन्ड। तो फैटी एसिड्स विच हैव which do not have double bond in their carbon chains saturated mein they do not have double bonds in their carbon chain s se saturated s se single bond aur unsaturated mein likhoge the fatty acids which have one or more double bonds in their carbon chain saturated do not have double bond in their carbon chain unsaturated they have one or more double bond in their carbon chain s saturated s single bond s solid they are solid at room temperature whereas these unsaturated they are liquid at room temperature saturated they are solid at room temperature unsaturated they are liquid at room temperature saturated they have high melting point unsaturated have low melting point saturated they have high melting point unsaturated they have low melting point और सैचुरेटेड में लिखो दे आर फाउंड इन एनिमल्स सैचुरेटेड में दे आर फाउंड इन एनिमल्स। एलिना बेटे हम ये कर रहे हैं टॉपिक सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स। फैटी एसिड्स की टाइप्स हैं सैचुरेटेड वो हैं विच हैव सिंगल बॉन्ड अनसैचुरेटेड दे हैव डबल और ट्रिपल बॉन्ड सैचुरेटेड आर सॉलिड्स एट रूम टेम्परेचर अनसैचुरेटेड लिक्विड saturated they have high melting and boiling point whereas unsaturated they have low melting point saturated they are found in animals animal fat jo hai wo oil jo hai that is saturated aur jo unsaturated hai they are found in plants saturated unsaturated are only in plants hmm? yes yes they are found in plants और सैचुरेटेड में लिखो दे इंक्रीज द ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल दे इंक्रीज ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल तो दे आर बैड फॉर आवर हेल्थ लेकिन अनसैचुरेटेड दे लो द ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल। यस मैम अनसैचुरेटेड में सनफ्लावर ऑयल ऐसे ये यस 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 आई विल गिव यू द एग्जांपल्स saturated may they increase the blood cholesterol level whereas unsaturated they increase sorry they decrease the blood cholesterol level they are bad or good cholesterol hota hai to ye cheeze hain saturated mein example likho palmitic acid और अनसैचुरेटेड में एग्जांपल लिखो ये आप लोगों को लर्न करनी है ओलिक ओ एल आई ई सी ओलिक लिनोलिक एल आई एन ओ एल ई आई सी लिनोलिक एसिड एंड लिनोलिनिक एल आई एल एन ओ एल ई एन आई सी लिनोलिनिक एसिड। दीज आर द थ्री एग्जांपल्स ओलिक लिनोलिक एंड लिनोलिनिक।
एनिमल्स कैन नॉट सिंथेसाइज दीज अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स इन द बॉडी. ये तीन फैटी एसिड्स हैं, ये एनिमल्स सिंथेसाइज नहीं कर सकते. That is why these three unsaturated fatty acids are also called as essential fatty acids. Next heading mein likho, essential fatty acids. Essential fatty acids. Essential fatty acids में लिखोगे the fatty acids which cannot be synthesized by animals. अब इसी में इफ आई गिव यू सम एग्जांपल्स, जस्ट लेट मी जस्ट ट्राई दिस एंड टेल मी द आंसर्स. कोकोनट ऑयल इज अ सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड? अनसैचुरेटेड. ओके, एंड बटर? सैचुरेटेड. सैचुरेटेड. ओके, यस, बटर इज सैचुरेटेड. मटन फैट? ग्राउंडनट ऑयल? अनसैचुरेटेड. इसमें सिर्फ एक चीज जो आपने बताया, कोकोनट ऑयल. कोकोनट ऑयल को हम मिल्क बोलते हैं, एंडोस्पर्मिक मिल्क, दैट इज अ सैचुरेटेड फैट. सिर्फ एक कोकोनट ऑयल है जो सैचुरेटेड फैट है, बाकी सारे आपने ठीक दिया आंसर. तो अब अगर आप चाहते हो अनसैचुरेटेड को सैचुरेटेड में कन्वर्ट करना, then you all have done this process which is known as hydrogenation. ये आपने 10th में सबने किया है. Hydrogenation, write on the next heading, hydrogenation. It is a process by which unsaturated fats are converted into saturated fats by addition of hydrogen. It is a process by which unsaturated fats are converted into saturated fats by addition of hydrogen. हाँ, बट वो जो पार्ट बनाता है ना बच्चे, we'll discuss this in plus two, क्योंकि उसमें जो पार्ट बनाता है that is an endospermic milk, that is a triploid part, तो इसीलिए इसको unsaturated बोला था, saturated बोला. Yes. Converted in saturated fats. It is a process by which unsaturated fats are converted into saturated by addition of hydrogen. Write down this equation also. Groundnut oil can be converted into vanaspati ghee by addition of hydrogen. और अगर मैं आपसे नेक्स्ट डेफिनेशन पूछूं, व्हाट आर एसेंशियल एंड नॉन एसेंशियल फैट्स, तो एसेंशियल वो होते हैं विच कैन नॉट बी सिंथेसाइज्ड विद इन आवर बॉडी एंड मस्ट बी सप्लाइड फ्रॉम आउटसाइड सोर्स. आपको एग्जांपल्स लिखवाई दी, कैन एनीवन टेल मी द नेम्स ऑफ दोस थ्री एग्जांपल्स? मैम प्लीज रिपीट द क्वेश्चन. ओलिक, एसेंशियल फैटी एसिड्स. एसेंशियल वो होते हैं ओलिक, लिनोलेन एंड लिनोलेन. Yes. Linolenic. Linolenic. And oleic. These are the three examples of essential fatty acids. These cannot be synthesized by our body and must be supplied with the food in adequate amount. So, this is an example. Linolenic. Aise aap de sakte ho. Example. Non-essential wo hote hain which can be synthesized by our body. And they need not to be supplied in the diet. Got it? तो ऐसे fats को हम क्या बोलेंगे? Non-essential. अब एक example आप लिखो, एक और type लिखो, hard fats. एक heading लिखो, hard fats. Hard fats, they are solid at room temperature
एंड दे आर रिचर इन सैचुरेटेड फैटी एसिड्स. मटन फैट जैसे हो रहा है ना एग्जाम्पल. They are solid fat and they are hard fats. They are solid at room temperature and they are richer in saturated fatty acid. वो हमारी बॉडी के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं. Write down the last heading, waxes. Richer in, ma'am, and richer in saturated, richer in saturated fatty acids. नेक्स्ट हेडिंग आप लिख रहे हो वैक्सेस. तो वैक्सेस में लिखो लॉन्ग चेन ऑफ फैटी एसिड. दीज आर दी एस्टर्स ऑफ ESTERs. एस्टर समझ रहे हो बॉन्ड की बात हो रही है. दीज आर दी एस्टर्स ऑफ लॉन्ग चेन ऑफ फैटी एसिड विद एल्कोहल. These are the esters of long chain of fatty acid with alcohol other than glycerol. Wax ki surface bahut sare plants ke upar hoti hai. They form a coating on the plant surface, especially on the leaves. You must have seen, in order to reduce the rate of transpiration and to prevent wetting. Pani ki bund. Yes, cuticle layer. Cuticle. Yes, you must have seen कि उसमें एक drop पानी की देखते हो तो उसमें रुकती नहीं है. It prevents the wetting and they may be present on the skin of some animals or they may be present on the hair. जैसे आप birds को देखो तो birds जब पानी में dip करती हैं अपने आप को पानी में नहाने जाती हैं तो they जो उनकी hair हैं उनके feathers हैं wings हैं वो बिल्कुल भी गीले नहीं होते. अपने आपको वर्ल करती हैं और बिल्कुल साफ होके बाहर निकल जाती हैं. बिकॉज़ दे हैव यस यस उनकी टेल में एक ऑयल है प्रीनिंग ग्लैंड. तो वो टेल में पिंच करके उस ऑयल निकालते हैं और वैक्सी कोटिंग है उनके. तो इसमें एक एग्जांपल लिख लो जैसे एनिमल फर. वैक्सेस में एग्जांपल लिखो एनिमल्स में कहा है एनिमल फर. लिनोलिन LINOLIN. आपने देखा होगा जो लोग बहुत स्नो फॉल जहाँ पे होती है वहाँ लोग रहते हैं तो वहाँ फर वाले जो कोट्स पहनते हैं वो गीले नहीं होते या उस पर कोई पानी नहीं टिकता. रीजन बीइंग दे हैव दिस कोटिंग लिनोलिन. ऐसी एक और एग्जांपल बताइए आपको बीवैक्स. बीवैक्स ओके. नाउ बच्चे एवरी वन प्लीज स्विच ऑन योर कैमराज एंड फेस द कैमराज टुवर्ड्स योर नोटबुक्स. आप लोग अभी स्टार्ट करोगे टेस्ट. सो एवरी वन जस्ट स्विच ऑन योर कैमराज एंड अपने कैमराज को आप फेस करोगे अपनी नोटबुक्स की तरफ एंड स्टार्ट विद योर टेस्ट. सो इट्स अ 20 मिनट्स टेस्ट. सो आई एम जस्ट लैपटॉप में हो. Okay, if you are on laptop, just share your answer sheet after 20 minutes. Okay, so I'm going to share this question paper. Okay. Ma'am, जो ये assignment की तरह कर रहे हैं वो भी. Yes, वो भी अपलोड करेंगे बच्चे. वो भी अपलोड करेंगे. Ma'am, I have got the message that today there is no physics class. So. Okay, very good, very good. ठीक है मयंक. You are on time, रजे. मयंक, I am just sharing the picture of this test. So just upload it after 20 minutes. So I am giving you just 20 minutes to complete this test. 20 questions for 20 minutes. Start with your test, everyone. And if it's possible, then switch on your camera and face it towards your notebook. If it's visible, if you're on laptop, it's okay with that. You can just share it afterwards. Just send your answer upload, key. Upload, ma'am. We have to make PDF and then send it in the group. Mache, it will be a single sheet, so you can just forward it on my number. Okay. Thank you, ma'am. Okay, at 5:20. Just start with your test.
मैम कैन यू प्लीज जस्ट रूम ओके आई विल डू दैट Can you show the full page? Fourth question, pura dikha do. Bitte dekho, I have shared it in the group also. Just now. Just 2 minutes more, do it fast. Ma'am, screen is not visible. Okay, I'm moving to the next page.
Ma'am, can you please send this sheet also on the group? Done. देख लो बच्चे. Mom, from the second page, we have to solve till 20. Which are all the questions?
Anyone who is done? अच्छा जिसका कंप्लीट हो जाए वो अपलोड करो आंसर शीट फास्ट. यू हैव ओनली 4 मिनट्स. मैम इसमें मैं यस लक्ष्य बोलो बच्चे. मैम 22 को 22 करने हैं या 20? यस 22 फुल शीट. दे आर वेरी इजी बेटे. मैम डन.